वृंदावन पहुंचने वाली ट्रेन आ चुकी है, जिसमें मिस्टर स्वामी भी उपस्थित हैं। श्री जी की कृपा से हम आए हैं अपने वृंदावन धाम घर में राधा केली कुंज में होली खेलने अपनी लाडली जो और गुरु जी के संग राधा वल्लभ श्री जी की कृपा से हम पहुंच चुके हैं मथुरा रेलवे स्टेशन पर। अब आगे की यात्रा श्री जी की आज्ञा से शुरू होगी और बोलो कुंज बिहारी श्री हरिदास राधा वल्लभ लाल की जय। राधा वल्लभ जय जय राधा वल्लभ श्री हरिवंश जय जय श्री वृंदावन श्रीवन जय राधा वल्लभ गुरु हरिवंश जा रहे हैं तो खेलने आए है ना दोस्त। कुछ बाबा लोग खेल के आ रहे हैं, ये आप देख सकते हो। तो कुछ बाबा लोग खेलने जा रहे हैं राधा वल्लभ श्री हरि राधा राधा श्री हरि। अब हम पहुंचेंगे अपनी लाडली जी के जो मुकुटमणि है परम पावन श्री वृंदावन धाम। राधा रानी की जय महारानी की जय बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। राधा रानी की जय महारानी की जय महारानी की जय। यह परम पावन धाम श्री वृंदावन धाम में आमलकी एकादशी पर रंग भरी एकादशी भी जिसे बोलते हैं, ब्रज 84 कोस के आदमी आकर वृंदावन की परिक्रमा याद दे रहे हैं। आप देख सकते हो बहुत भारी भीड़ श्री परम पावन श्री वृंदावन धाम में। डोल रहे हैं यार, गोरे लेकर दिए काले कलम कर डालो जुलम कर डालो रे गीतम कर डालो रे गीतम कर डालो काले ने कर दिए लाल जुलम कर